सवाल है कि कुरान के बाद अदीस नबविया को दीनी हजत मानने या ना मानने में हमारे अहल फ़िक्र नज़र अफरात तफरीत में मुबतला हैं मेरे ख्याल में तफरीत तो ये है कि जखीरा हदीस को तारीखी रवायात की हैसियत दी जाए और अफ़रात ये है कि अदीस सियासत में काला रसूल सल्ला सल तल्फा से जो कुछ भी लिखा गया हो उसे कुलियतन रसुल्ला अलैहि वसल्लम की सच्ची अदीस समझ लिया जाए और उस पर दीनों एतकाद की अमारत खड़ी कर ली जाए मैं अपनी मालूम की कमी और फिक्र नजर की कोताही की वजह से इस बारे में कोई नुकता एतदाल नहीं पा सका बराए करम आप ही रहनमाय फरमाए और इन शुबहात को साफ कर दीजिए क्या अहदीस की और तनकी और रावियों के हालात की तफ्तीश का काम अगले महकिन पर ख़त्म हो गया अगर जवाब अस बात में है तो इस दावे की दलील क्या है और फिर इसके क्या माना है कि सही बुखारी तक में ऐसी हदीसें मौजूद हैं जो नकल सही और अकल सलीम की रोशनी में महल एतराज हैं मसलन हजरत इब्राहिम का तीन मरतबा झूठ बोलना हजरत मूसा का मलकुल मौत की आंख पर गोसा मारना वगैरह रिवायात को मुलायजा कर लीजिए नीज़ अगर जवाब नफ़ी में हो तो बतलाइए क्या वजह है कि अब तक सही और गलत अदीस को छाँट देने का फरीजा मुताखरीन इस्लाम ने अंजाम नहीं दिया और इसी का नतीजा है कि मुतशबा रिवायात पर वारद होने वाले एतरादात तबलीग की राह में रिकावट बनते हैं जवाब इर्शाद फरमाते हैं मैं अपने मजामी में मुताद मकाम पर इस बात को वाज कर चुका हूं कि अदीस की तनकीदो तहकी को तरतीब का काम जो कुछ इब्तदाई चार सदियों में हुआ है वह अगरचे नहाय काबिल कदर है मगर काफी नहीं है अभी बहुत कुछ इस सिलसिला में करना बाकी है रही ये बात कि ने फिर यह काम क्यों नहीं किया तो इसका जवाब यह है जिन उलमा ने चौथी सदी के बाद इज्तिहाद को हराम करार दिया हो उनके मुतलक यह पूछना ही गलत है कि उन्होंने हदीस की छांट परख का काम क्यों नहीं किया